हाथी दुनिया का सबसे बड़ा जमीन पर चलने वाला जानवर है जो बेवजह किसी से नहीं लड़ता। लेकिन अगर एक बार हाथी को किसी जानवर पर गुस्सा आ जाए तो वो उसे जान से मारे बिना नहीं छोड़ता। इसलिए तो शेर और बाघ जैसे जानवर भी कभी हाथी से पंगा नहीं लेते। लेकिन कई बार मगरमच्छ जाने अनजाने में हाथी से पंगा लेने की गलती कर बैठता है। दरअसल जब हाथी पानी पीने के लिए अपनी सूंड को पानी में डालता है तो मगरमच्छ को ये लगता है कि ये कोई छोटा जीव है जिसे खाकर वो अपनी भूख मिटा सकता है, और इसी सोच के चलते मगरमच्छ हाथी की सूंड पर हमला कर देता है, जिसके बाद हाथी मगरमच्छ को पटक पटक के मारता है, जिसमें मगरमच्छ की मौत हो जाती है। फैक्ट नंबर 2, क्या आपको पता है कि किलर वेल के नाम से जानी जाने वाली ये मछली असल में वेल की प्रजाति ना होकर डॉल्फिन की प्रजाति से संबंध रखती है। वैसे आपकी किलर वेल और डॉल्फिन में से फेवरेट कौन है, कमेंट करके जरूर बताना।